तो दोस्तों हम लोग का पास आ गया हीरो होंडा का CBZ, ठीक है ना। बहुत ही पुराना गाड़ी है, देखिए इसका मॉडल। तो इसमें व्हाट स्मोक का प्रॉब्लम है, मतलब धुआं मारता है, मोबाइल चलता है। हाँ, तो हम लोग क्या करेंगे, इसका हाफ इंजन बनाएंगे, मतलब पिस्टन डालेंगे, भाल्व डालेंगे, सिर्फ पिस्टन भाल्व। और पूरा पिकअप कम है, कम रुपया में बनाना है, लोकल क्लच प्लेट डाल देंगे और साथ घाघा आवाज करता है, GPT प्रीमियम भी लगा सकते हैं, ठीक है ना। इतना ही काम होगा। तो हम थोड़ा अच्छा से दिखा देते हैं। तो दोस्तों टाइम देखिए 9:15, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए दोस्तों हीरो होंडा। अभी पहले हम लोग खुलेंगे, इसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा होता है, चलो प्लस सब लगा के मेरा आदमी लग गया। डिस भी खराब है, इसका डिस रिपेयर होगा तो होगा, नहीं तो चल देंगे। थोड़ा पिकअप दे बंद करो, मोबाइल हाई नहीं जो धुआं मारेगा, इसका हालत देखिए। तो जैसे जेल लगाए ना दोस्तों, घोंगा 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 करता है, पिकअप दो थोड़ा। तो दोस्तों ये गाड़ी का हम लोग खुलेंगे, हेड बोलो बंद करो, गाड़ी बंद करो। अभी खुलते इसका हेड बोलो, हाफ इंजन का काम का। तो फटाफट से खुलते हैं। काल आया था दोस्त, काल गिलेमर का इंजन खुला हुआ था, इसलिए हम लोग वापस कर देते हैं। कहीं दूर का गाड़ी है, थोड़ा कम रुपए में सही से बनाना पड़ेगा। तो हम लोग फटाफट से खुलना स्टार्ट। डिस में लग गया, डिस में प्रॉब्लम होता है, शायद डिस नया लगाना ही पड़ेगा। तो फटाफट से हम लोग खुलना स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो मिस नहीं कीजिएगा।